साथियों नमस्कार। आइए आज हम आपको बात करने जाते हैं 5 साल से 6 साल के बच्चे जो खांसी जुकाम के दौरान अगर काफ़ी जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाता है तो उस दौरान कौन सी दवा चलाया जाए जिस दवा से उनको रिलीफ मिले। तो आपके बीच में दिखाए दे रही है कौन सी दवा है। पहले एंटीबायोटिक आपको लेके आते हैं मोनोसेफ, जो आज की डेट में बहुत ही अच्छा दवा है, एंटीबायोटिक में काम करती है। 5 साल 5 वर्ष से अगर वो बच्चा 6 वर्ष तक है उसको पहला आप दे सकते हैं मोनोसेफ 50 mg मोनोसेफ 5 ml सुबह शाम। इसके साथ दिया जाएगा, मोनोसेफ के साथ दिया जाएगा आपको विकोरिल, जो कि इसमें पैरासीटामॉल का अंश होता है। और पैरासीटामॉल की वजह से ये काम क्या करेगा कि आपको खांसी जुकाम बुखार तीनों में अच्छा रिस्पांस दिया जाता है। एंटीबायोटिक इसके साथ इसलिए चलाया जाता है कि जो जुकाम लंबा टाइम तक चलना होता है उस जुकाम को कम समय में रिपीट कर सके और सही हो जाए। इसके साथ दोनों ही दवा चलेगी, मोनोसेफ विकोरिल और विकोरिल। साथ में आपको अगर बहुत ज़्यादा बुखार आ रहा है तो उसके साथ आप दे सकते हैं डोलोपार 120 mg, जो बहुत ज़्यादा बुखार में दिया जाता है। अगर नहीं बुखार है तो ये आपका मेंटेन कर देगा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो जुकाम के दौरान रात को सांस नहीं ले पाते हैं, तो डोलोपार के बाद आप सांस नहीं ले पा रहे हैं तो सांस के दौरान अगर आपको दिया जाता है तो नीजो क्लियर जाएगा। नीजो क्लियर जो नाक में डाला जाता है, नीजो क्लियर, इसे आपको 2 बूंद सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम डाला जाएगा। डोलोपार आप 4 डोलोपार को आप दे सकते हैं 4 ml सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम दे सकते हैं। विकोरिल को आप सुबह शाम दे सकते हैं। इस दवा को इस तरीके से यूज किया जाता है जिससे बहुत अच्छा रिस्पांस आता है। आप यूज करिए, कभी भी कोई दिक्कत नहीं है। कहीं भी आपको लगता है कोई दिक्कत है तो आप कांटेक्ट हमारे कॉल पर कर सकते हैं। मोबाइल नंबर हमारा 9532 120695। बात करिए, हम आपके साथ थे, आपके हर पल आपके साथ रहेंगे। यही से अपने वीडियो क्लोज करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय मेडिसिन।